हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक। कैसे हैं आप सभी? आई होप आप सब ठीक हैं और एक बार फिर से आपका स्वागत है हमारी चैनल पे। दोस्तों, आज की वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं जो कि लेटेस्ट संवाद जारी किया गया है यूके एसएससी के द्वारा, जिसके अंदर बताया गया है कि जो आपके वैयक्तिक सहायक जो पर्सनल असिस्टेंट और आशुलिपिक का एग्जामिनेशन कंडक्ट करवाया गया था, तो उसकी जो टाइपिंग और आशुलेखन के लिए यहाँ पे डेट को दिया गया है आयोग के द्वारा। तो उसके बारे में इंफॉर्मेशन को यहाँ पे देखेंगे। चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन भी दबा लें ताकि आने वाली सारी अपडेट आपको टाइम टू टाइम मिल पाए। यहाँ पे आप देख पाएंगे ये डेट दी गई है आज की, इसको आज ही यहाँ पे जारी किया गया है। विषय है दिनांक 25, 26 और 27 अक्टूबर 2021 को आयोजित टंकण आशुलेखन परीक्षा के संदर्भ में इसको किया गया है जारी। और यहाँ पे बताया गया है कि आपके जो यूके एसएससी एडवर्टीजमेंट नंबर 26 था, इसके अंदर आपकी 16 और 17 मार्च 2021 को एक सीबीटी बेस एग्जामिनेशन करवाया गया था। और जो आपका एग्जामिनेशन था वो वैयक्तिक सहायक या आशुलिपिक का एग्जामिनेशन यहाँ पे था। इस पोस्ट के लिए एग्ज़ाम यहाँ पे करवाया गया था और जिसकी 15/7/2021 को इसका परिणाम जारी कर दिया गया, यानी कि इसका रिजल्ट यहाँ पे जारी कर दिया गया था। और जिसमें टंकण और आशुलेखन के लिए लिस्ट में 648 स्टूडेंट्स को अभ्यर्थियों को इसमें बुलाया गया था और उसी के लिए यहाँ पे अपडेट निकाली गई है। जो डेट है उसको डिटरमाइन कर दिया गया है। पदनाम आप देख पाएंगे यहाँ पे वैयक्तिक सहायक या आशुलिपिक, और साथ में टंकण और आशुलेखन परीक्षा होनी है। और कब होनी है ये होनी है दिनांक 25, 26 और 27 अक्टूबर 2021 को ये एग्ज़ाम होना है आपका टाइपिंग का। और स्थान भी आपको बता दिया गया है, स्थान इंफोटेक आसविले कॉम्प्लेक्स बद्रीपुर रोड, और ये सब कुछ देहरादून में आपका एग्जामिनेशन होगा, टाइपिंग आपकी होगी। तो ये सब चीज़ें इसमें बता दी गई हैं। और बताया गया है कि उक्त परीक्षा में प्रतिभाग करने वाले समस्त अभ्यर्थियों के प्रवेश पत्र आयोग वेबसाइट पर यथाशीघ्र ही प्रकाशित किए जाएंगे। ये ऑफिशियल वेबसाइट है, इसको आप चेक करते रहना, www.ssc.uk.gov.in। ये यूके एसएससी की ऑफिशियल वेबसाइट है। तो प्रवेश पत्र भी इसी पे जारी किए जाएंगे। अतः अभ्यर्थी अपने प्रवेश पत्र डाउनलोड कर अपनी परीक्षा की तिथि और ये सब कुछ आपको देख लेना है। और किसी भी जानकारी के संबंध में यहाँ पे आपका जो हेल्पलाइन नंबर है वो भी यहाँ पे जारी किया गया है। जैसे टोल फ्री नंबर है आयोग का, ये व्हाट्सएप नंबर ये है, और आयोग की मेल भी यहाँ पे मेल भी आप कर सकते हैं आयोग को किसी अपने क्वेश्चन के रिगार्डिंग। कोई आपको अगर कुछ पूछना है तो उसके रिगार्डिंग। तो सभी को ऑल द बेस्ट जिसका यहाँ पे इसका टाइपिंग का और आशुलेखन का एग्जामिनेशन है उसके लिए। और तो यही थी आज की वीडियो में इन्फॉर्मेशन जो कि आप सभी तक पहुँचानी थी। सो थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग। मिलते हैं नई वीडियो के साथ फिर। टेक केयर, हैव अ नाइस डे।